ये एक्बेल स्विचिंग रेगुलेटर मॉडल नंबर AD9045 12 वोल्ट 4 एम्पियर आउटपुट है, लेकिन अभी कोई आउटपुट नहीं है। पहले इसको फिक्स करते हैं। अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स में अच्छा एक्सपीरियंस नहीं है तो कभी भी रिपेयर ना करिए, क्योंकि यहाँ पर लाइव वोल्टेज होते हैं। सेफ्टी का ख्याल रखिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका होस्ट मोहम्मद अशरफ। अपने चैनल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। चलें इस पावर सप्लाई को फिक्स करते हैं। यहाँ पर कोई भी आउटपुट वोल्टेज नहीं है। इनपुट वोल्टेज AC इनपुट 227 वोल्ट इनपुट है, लेकिन आउटपुट नहीं है। ये इसका आउटपुट एरिया है। यहाँ पे ये लीकेज है। यहाँ पे मेरे ख्याल में आउटपुट कैपेसिटर जो है वो डैमेज हुआ है। सबसे पहले इस कैपेसिटर पे वोल्टेज वेरीफाई कर लें। DC वोल्टेज इसका मतलब है ये कैपेसिटर चार्ज था, लेकिन आउटपुट नहीं दे रहा था। इसका इनपुट सर्किट ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम इसके आउटपुट में है। डिस्चार्ज कर लें कैपेसिटर को। DC वोल्टेज इट्स ओके। यस, दिस कैपेसिटर एरिया। ये कैपेसिटर लीक हो चुका है, लेकिन ये नॉर्मल नज़र आ रहा है।
यहाँ पर हमारे पास 341 वोल्ट हैं। यहाँ पर इसका VCC कैपेसिटर है, इस पे देखते हैं वोल्टेज। VCC कैपेसिटर पे फ्लक्चुएशन है। नो आउटपुट। सिक्स 754 SMPS कंट्रोलर लगी हुई है। यहाँ पर ये रजिस्टर ठीक है इसकी। 5.1 ओम 100 ओम की रजिस्टर ठीक है। ओके, पुल डाउन रजिस्टर ओके। यहाँ पे इसकी पावर मॉसफेट गुड है। पॉजिटिव टर्मिनल, ओके। पॉजिटिव वोल्टेज यहाँ पे पहुँच रहे हैं। ये पॉजिटिव टर्मिनल है कैपेसिटर का और ये ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग है, तो यहाँ पे पॉजिटिव वोल्टेज आ रहे हैं। और ये प्राइमरी वाइंडिंग का दूसरा एंड है। यहाँ से लेके यहाँ तक मॉसफेट ठीक है। मॉसफेट का सोर्स, दिस इज सोर्स पिन ऑफ मॉसफेट एंड दिस इज ग्राउंड। दिस resistor, we have something wrong with this current sense resistor। जी, यहाँ पे ये प्रॉब्लम है। ये 2.6 के रजिस्टर आ रही है। ये रजिस्टर ठीक नहीं है। पॉजिटिव वोल्टेज यहाँ से चले, जंपर से होके ये पहुँचे इधर ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग पे, प्राइमरी के एक एंड पे, दूसरा एंड ड्रेन पे, सोर्स पिन यहाँ से लेके यहाँ तक रजिस्टर है। ये रजिस्टर डैमेज है। These 2 points, क्योंकि अभी इसका जो कलर है वो डिस्कलर हो चुका है। अभी इसको निकालते हैं, निकाल के देखते हैं, मे बी इस पे कोई रजिस्टर का क्लू मिले हमें, कोई इस पे लाइन मिले हमें, कोई इशारा मिले हमें। इसका कलर जो है वो तो ख़त्म हो चुके हैं। तो ये 2.4K बता रही है, तो ये रजिस्टर ठीक नहीं है। तो अभी हमारे पास ये जो चार्जर है ये 12 वोल्ट 4 एम्पियर का है, यानी 48 वाट है। तो मेरे पास ये एक सर्किट है 65 वाट का, 65 वाट का, 19 वोल्ट 3 एम्पियर। तो इसमें ये जो रजिस्टर इस्तेमाल हो रही है, हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं।
इट इज ब्राउन ब्लू सिल्वर गोल्ड 0.16 ओम। ये 0.16 ओम की रजिस्टर है, तो मैं ये यूज़ नहीं करूँगा क्योंकि ये 65 वाट में है, तो हम वाट रेटिंग कम करने के लिए यहाँ पे 0.2 की लगा देंगे। तो मैं 0.2 ओम की रजिस्टर लगाता हूँ, फिर इसको देखते हैं। तो मेरे ख्याल में ये काम करेगी। ये यहाँ पे बड़ी हैरत अंगेज बात है कि इसकी मॉसफेट सेफ है। नॉर्मली ये होता है कि जो सबसे पहला जो कंपोनेंट डैमेज होता है वो मॉसफेट ही होती है। अभी इस आईसी की कंडीशन पता नहीं क्या है कि काम करेगी कि नहीं करेगी। अगर ये कैपेसिटर आउटपुट कैपेसिटर शॉर्ट सर्किट है तो ये परमानेंटली लोड बनाता है। पावर सप्लाई अपने फुल रेटेड लोड पे चलती है। पच्चीस वोल्ट 1000 माइक्रोफैरेड 105 डिग्री सेल्सियस 105 डिग्री सेल्सियस। डीसी वोल्टेज मेन कैपेसिटर। अभी इससे पहले देखें तो वीसीसी कैपेसिटर जो है वो फ्लक्चुएट कर रहा था, लेकिन अभी स्टेबल है। अभी हमारे पास 12 वोल्ट आउटपुट आ चुकी है। ग्रेट, ये स्टेबल है आउटपुट। यस, आई कनेक्टेड 5 ohm resistor in the output, 5 ohm resistor in the output, so it is drawing around। मैंने 5.1 ohm की रजिस्टर लगाई तो ये 2.35 एम्पियर करंट दे रही है, तो इसका मतलब है कि सप्लाई ठीक है। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो लाइक कीजिए, कोई सवाल हो तो कमेंट में लिखिए। अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको सलामत रखे, अपनी हिफाजत में रखे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।